गाइस वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो कैसे सब उम्मीद करता हूँ दोस्तों आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं अपने अंदाज में। और भाई आज मैं एक धमाकेदार चैलेंज लेके आ चुका हूँ और भाई अगले 5 मिनट मैं बिल्कुल साइलेंट होने वाला हूँ। 5 मिनट तक मैं अपने जो है कुछ भी नहीं बोल सकता। और अगर ये चैलेंज अच्छा लगे आप लोगों को तो कमेंट करना। अगला हम 1 घंटे का करने वाले हैं, फिर 1 घंटे तक भाई मैं कुछ भी नहीं बोलूँगा। तो भाई सबसे पहले हमने यहाँ पर अपना फ़ोन ले लिया। इसमें भाई अभी मैं जो है टाइमर निकाल लेता हूँ एक बारी। टाइमर ठीक है। टाइमर निकालने के बाद टाइमर स्टार्ट करते हैं और अगले 5 मिनट तक भाई मैं चुप रहने वाला हूँ। और भाई ये नॉन कट वीडियो जो होने वाली है पूरी, तो आप लोगों के लिए स्टॉप वॉच मैंने यहाँ पर दिल देखो स्टॉप वॉच है। तो अगर आप स्टॉप वॉच नहीं तो आप सोचो तो इसको भी रीसेट करके मैं जो है 5 मिनट का इस पर चाहूँ तो लगा सकता हूँ। अगर मैं चाहूँ तो 5 मिनट का यहाँ पर 5 मिनट का लगा के और यहाँ पर 0 ठीक है 0 कर देते हैं। इससे कि ये अगर हम चाहें तो स्टॉप वॉच भी कर सकते हैं। और भाई मैं हो रहा है पसीना में एकदम, देखो कैसा नहा रहा हूँ पसीना में। पसीना आ रहा है अभी भाई बहुत तगड़ा वाला। तो करते हैं स्टार्ट 3 2 1 स्टार्ट। फाइनली अपना जो है भाई चैलेंज जो एकदम कंप्लीट हो चुका है। 5 मिनट हम बिल्कुल भी भाई साइलेंट, जो मैं 5 मिनट साइलेंट रहने का बोला था 5 मिनट बिल्कुल ही मैं साइलेंट रहूँ, पर मेरी हालत देख सकते हो 5 मिनट में कैसी हो चुकी है। और भाई ब्लॉग ये एक वीडियो बनाई है हमने 5 मिनट साइलेंट रहने की। अगर आप लोग चाहो तो भाई मैं 1 घंटे 24 घंटे जितने भी आप बोलो उतना घंटे साइलेंट रहने की कोशिश करूँगा। 24 घंटे भाई बहुत ही ज़्यादा टफ हो जाएगा। अगर आप लोग बोलो तो 1 घंटे
1.5 घंटे, जितने भी आप बोलो। शुरुआत हो चुकी है 5 मिनट से, अगले 10 मिनट देखते हैं, फिर सीधे 1 घंटे देखेंगे, ठीक है, डायरेक्ट भाई। अगली वीडियो में देखते हैं भाई 10 मिनट का। आप लोग कमेंट करोगे तो भाई हालत देख रहे हो एक बारी पसीने की, किस प्रकार से पसीना आ रहा है। तो भाई लाइक कर दो इसी बात पर, अगर वीडियो पसंद आए तो।